So stereoisomerism is a type of isomer, therefore stereoisomers kaun honge which have same molecular formula. So the first very criteria is they have same molecular formula, hai na? Agar molecular formula same hai aur connectivity alag hai to hum usko kya bolte hain? Structural isomerism. To ye to structural mein nahi aa raha, ye stereo mein aa raha hai. To bol raha hai ki they have same molecular formula, they have same connectivity of atoms. Matlab structural formula bhi same hai na. Structural formula same hai, connectivity same hai. Connectivities, agar molecular formula same hai but connectivity same nahi hai, तो वो स्ट्रक्चरल के अंदर आता है. और स्ट्रक्चरल हमारे पास छह टाइप के होते हैं, वो हमने डिटेल में पढ़ा है. चेन, पोजीशन, रिंग चेन, मेटा, फंक्शनल, टोटो, है ना? उस पे डिटेल पे डिस्कशन हो चुका है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म. तो बोल रहा है दे हैव सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, सेम स्ट्रक्चर फॉर्मूला, देयरफॉर दे विल नॉट बी स्ट्रक्चरल आइसोमर, स्टिल दे हैव डिफरेंट प्रॉपर्टी, हैव different properties. तो बोला अगर same molecular formula है, same connectivity है, तो properties different क्यों है? So have same have different properties due to difference in the way they are arranged in space or 3D. जिस तरह से स्पेस में अरेंज्ड है उसमें डिफरेंस है. कनेक्टिविटी तो सेम है. आप कुछ आवाज आ रही थी पीछे से. दे हैव डिफरेंट प्रॉपर्टीज ड्यू टू डिफरेंस इन द कनेक्टिविटी, मीन्स स्ट्रक्चरल फॉर्मूला. सो दे आर नॉट डिफरेंटली कनेक्टेड, रादर दे हैव सेम कनेक्टिविटी बट दे डिफर ड्यू टू द वे दे आर अरेंज्ड इन द स्पेस और 3D. Example is, like suppose we have CH3, it is connected to a carbon atom having double bond, and this is hydrogen, this is CH3 and this is CH3. Ek ye structure. So one CH3, a carbon having double bond is connected to a carbon atom, a CH3 and a H. So jis tarah se ye connected hai, and the way this is connected, exactly connectivity mein yahi le leta hu. A carbon atom connected to CH3 and H, it is connected to a double bonded carbon atom, and this is connected to H and CH3. Now what I am doing, just I am writing this in a different way. So the way the atoms are connected is same, hai na? Ek carbon, teen hydrogen aur ek double bonded carbon se juda hua hai. Ek carbon, teen hydrogen aur ek double bonded carbon se juda hua hai. Ye carbon ek hydrogen aur double bonded carbon se juda hua hai. Ye carbon ek hydrogen aur double bonded carbon se juda hua hai. Ye carbon ek CH3 aur ek H se juda hua hai. The way they are connected is same. Connectivity mein koi farak nahi hai, hai na? Jitne jo atom jisse connected hai yahan, usi tarah se connected hai yahan par bhi. But yahan par ye jo do group hai wo samne samne hai space mein, aur yahan par jo do group hai space mein वो थोड़े डिस्टेंस पे है. तो जब ग्रुप है, एटम है, एटम और ग्रुप जब आप बात करते हैं, सो दे हैव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी. इलेक्ट्रॉन्स बहुत सारे होते हैं एटम और ग्रुप में. तो अगर सामने सामने है तो इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन होगा, अगर दूर है तो रिपल्सन कम होगा, तो उसकी प्रॉपर्टीज अलग हो जाएगी. सो अगर प्रॉपर्टीज आर डिफरेंट ड्यू टू द वे दे आर अरेंज्ड इन द स्पेस और 3D, देन ओनली दे आर कॉल्ड एज stereoisomers. So what are stereoisomers? Stereoisomers are isomers. If I'm saying isomers, they have same molecular formula. So stereoisomers have same molecular formula, same structure formula or same connectivity, but still they have different property due to the way they are arranged in the space. Hai na? Clear hai? Now we have two type of stereoisomers. We have two type of stereoisomers. One is configurational isomers, and second one is conformational isomers. So if
दे आर स्टीरियोआइसोमर्स, मतलब ये तीनों प्रॉपर्टीज, तीनों चीजें इसके लिए वैलिड है और ये तीनों चीजें भी इसके लिए वैलिड है. तो इन इनमें डिफरेंस क्या है? व्हाई वी हैव देन टू डिफरेंट कैटेगरी ऑफ स्टीरियोआइसोमर्स? दे हैव सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, सेम कनेक्टिविटी, बट डिफरेंट प्रॉपर्टीज ड्यू टू डिफरेंस इन द अरेंजमेंट दे आर अरेंज्ड. तो ये फिर व्हाई वी हैव टू कैटेगरीज ऑफ स्टीरियोआइसोमर्स? तो बोलता है कि ये कैटेगरी क्या है, कंफर्मेशनल आइसोमर्स में दे आर इंटर, दे आर इंटर कन्वर्टेबल, दे आर इंटर कन्वर्टेबल एट रूम टेम्परेचर. व्हाट डू यू मीन बाय इंटर कन्वर्टेबल एट रूम टेम्परेचर? इंटर कन्वर्टेबल एट रूम टेम्परेचर मीन्स वी डोंट have to break bonds to convert one form to another. एक form से दूसरे form ले जाने के लिए आपको bond तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती है. और यहां पर बोलता है कि they are not interconvertible at room temperature means if we want to convert one form into another form, I have to break a bond. So to convert one form into another form, we have to break bond. तो बोलता है room temperature पे bond, bond breaking is a endothermic process. It required energy. So at normal temperature you will not be able to break the bond. So bond break किए बिना interconvert नहीं होगा. तो इसका मतलब configurational isomers automatic एक दूसरे में convert नहीं होगा. But यहां पर without bond break किए भी आप conversion कर सकते हैं, है ना? तो जैसे ये एग्जाम्पल समझते हैं कि ये किसके बारे में बात कर रहा है, कि ऐसा कैसे हो सकता है कि दे आर इंटर कन्वर्टेबल एट रूम टेम्परेचर. ये कैसे हो रहा है, हाउ दिस इज हैपनिंग? सो लेट्स ट्राई टू फिगर आउट कि यहां क्या होता है ऐसा. सो सपोज इफ वी हैव देखिए, अगर ये दो स्ट्रक्चर को आप समझेंगे, ये दो स्ट्रक्चर को समझेंगे कि यू नो, पहली बात यू मस्ट नो दैट सिंगल बॉन्ड के अराउंड रोटेशन आसानी से होता है ना. सिंगल बॉन्ड के अराउंड रोटेशन के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना. जस्ट एक लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस विथ अ मॉडल, है ना. क्लियर है?
क्लियर है? तो कंफर्मेशनल आइसोमर्स क्या है? दे आर इंटर कन्वर्टेबल एट रूम टेम्परेचर. इफ वी आर सेइंग इट इज इंटर कन्वर्टेबल एट रूम टेम्परेचर मीन्स वी डोंट हैव टू ब्रेक बॉन्ड टू कन्वर्ट वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म, है ना? अब बोलेंगे सर टॉटोमेरिज्म में तो बॉन्ड ब्रेक हो रहा था इवन एट रूम टेम्परेचर, क्योंकि वो बहुत एसिडिक था तो ऑटोमेटिक टूट जा रहा था, उसको तोड़ने के लिए एनर्जी नहीं लग रही थी. बट यहां पर कोई भी बॉन्ड एसिडिक नहीं है, कोई भी बॉन्ड इतना वीक नहीं है कि ऑटोमेटिक रूम टेम्परेचर पे टूट जाएगा. अगर ऐसा ऑटोमेटिक रूम टेम्परेचर पे टूट के एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म चला जाएगा तो शायद वो टॉटोमेरिज्म दिखाएगा. क्लियर है क्या? यहां पर कोई भी बॉन्ड ऐसा टूटने वाला नहीं है. नाउ क्या मैं बोल रहा हूं कि जैसे ये दो रेड हैं, दो रेड दो ग्रीन और व्हाइट है ना, सो नाउ दे आर एग्जैक्टली अपोजिट टू ईच अदर. आप ऐसे देखेंगे सो दे हैव इक्लिप्स्ड ईच अदर, है ना? लाल के पीछे लाल छुपा है, ग्रीन के पीछे ग्रीन है एंड व्हाइट के पीछे व्हाइट है, isn't it? अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो अभी दे आर वेरी क्लोज टू ईच अदर. अगर मेरा मॉलिक्यूल इस मॉलिक्यूल के इस सेंटर को कोई कोलाइड करता है तो कोलाइड करने से इनके इसके बीच में रोटेशन आ रहा है. अब जैसे जैसे रोटेशन आ रहा है द डिस्टेंस बिटवीन दिस टू ग्रुप इज चेंजिंग एंड इफ द डिस्टेंस इज चेंजिंग देयर रिपल्सन देयर इंट्रैक्शन विल चेंज विच लीड्स टू चेंज इन देयर प्रॉपर्टीज. सो इन दिस केस वी हैव दिस स्ट्रक्चर एंड वी हैव दिस स्ट्रक्चर. सो कैन वी से बोथ दिस स्ट्रक्चर्स आर सेम, दिस स्ट्रक्चर एंड दिस स्ट्रक्चर, कैन वी से they are same? No, they are different. What's the difference? Difference is that in this case two groups in 3D they are close to each other and as it rotate the distance between them will change, and if the distance is changing I will say they have different orientation which leads to difference in the property. What are isomer? Same molecular formula but different properties. Same molecular formula but different properties. So they have same molecular formula but different properties. So they are isomers. They are isomers. Isomers means same molecular formula but different property. But they connective, their connection is same. The way they are connected is same. So they are not structural. Then they are stereo. Ab stereo may be what? They are interconvertible at room temperature. Therefore they are called as कन्फर्मेशनल. तो कन्फर्मेशनल कौन से आइसोमर है? कन्फर्मेशनल आइसोमर्स वैसे आइसोमर्स हैं जो कि एक दूसरे पे इंटर कन्वर्ट हो जाते हैं बिना किसी एक्सटर्नल फैक्टर के, बिना किसी ज्यादा एनर्जी सप्लाई के, नॉर्मल कंडीशन पे वो एक दूसरे पे कन्वर्ट होते रहते हैं. तो इसका रोटेशन आपको ये फॉर्म देगा और इसका रोटेशन आपको ये फॉर्म देगा. तो दे आर इंटर कन्वर्टेबल ऑटोमेटिकली एट रूम टेम्परेचर. क्लियर है? देयरफॉर they are not treated as real isomers. क्योंकि बोल रहे हैं एक फॉर्म दूसरे फॉर्म में तो कन्वर्ट हो ही रहा है ना ऑटोमेटिक, तो रियल आइसोमर्स नहीं है वो. क्यों रियल आइसोमर्स नहीं है? क्योंकि आप बोलेंगे चलो मैं इसको निकाल के रखता हूं, ये मेरा एक फॉर्म और वो मेरा अलग फॉर्म. बोला नहीं, ये फॉर्म आपने निकाल के रखा, थोड़े देर के बाद यही फॉर्म इस फॉर्म में कन्वर्ट होगा, कुछ मॉलिक्यूल्स उसके हो जाएंगे. सो दे आर नॉट रियल आइसोमर्स, है ना? अब दूसरा कि दे आर नॉट इंटर कन्वर्टेबल एट रूम टेम्परेचर. सो इफ यू वॉन्ट टू कन्वर्ट देम, इफ यू वॉन्ट टू कन्वर्ट देम वॉट यू हैव टू ब्रेक अ बॉन्ड, है ना? बिना बॉन्ड ब्रेक किए यू कैन नॉट गेट वन फॉर्म इन टू अनदर फॉर्म. सो दे आर नॉट कन्वर्टेबल इन टू वन फॉर्म इन टू अनदर फॉर्म, वी हैव टू ब्रेक द बॉन्ड, है ना? बॉन्ड ब्रेक करने की जरूरत होती है. So, configurational isomers, again, we have two types. They are geometrical and another one is optical. अब configurational में आपको bond break करने की जरूरत होती है. बिना bond break किए, you cannot have what? You cannot get another structure. Another structure आपको नहीं मिल सकता है. एक form से दूसरे form पे आप नहीं जा सकते हैं. Like example of this is
this is there. And if I want to rotate this, I cannot rotate, है ना? अगर मैं इसको rotate करने का try कर रहा हूं, तो ये bond में देखो twist हो रहा है. अब bond twist होता है, तो ये bond टूट जाएगा. ये बिना घुमाए ऐसे छोड़ूंगा तो automatic अपने जगह पे आ रहा है. So ये twist नहीं हो रहा है. ये क्योंकि plastic का है तो थोड़ा इस फिर भी stiff नहीं है. But ये double bond को अगर आप देखेंगे, so they are stiff. ये automatic rotate नहीं होता है. So ये अगर आपको interchange करना है तो क्या करना पड़ेगा? इसको तोड़ना पड़ेगा, इसको तोड़ना पड़ेगा, इसके जगह इसको लेके जाना पड़ेगा और इसके जगह इसको लेके आना पड़ेगा. So they are non-interconvertible. अभी दोनों एक साथ हैं. If you want, अगर आप इसको यहाँ लेके आना चाहते हैं, आप ऐसे नहीं लेके आ सकते हैं. इसको लाने के लिए आपको इसको तोड़ना पड़ेगा, इसको तोड़ना पड़ेगा, इसको यहाँ लेके आना पड़ेगा, इसको यहाँ लेके जाना पड़ेगा. So they are non-interconvertible at room temperature. To convert one form into another form, we have to break the bond. Now बोलता है configurational दो तरह के होते हैं. कौन-कौन से? Geometrical and optical. ठीक है, लिखिए सारी बातों को. Geometrical isomerism. It is a type of configurational isomerism. It is a type of configurational isomerism which arises due to, it is a type of configurational isomerism which arises due to, which arises due to restricted rotation of atoms, which arises due to restricted rotation of atoms or group around a double bonded system, which arises due to restricted rotation of atoms or group around a double bonded system or cyclic system. Double bonded system or cyclic system. देखिए एक सिंपल सा बात समझाता हूं. ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में जब कभी आप बोलेंगे ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, सो दे हैव ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म डिफर और दे हैव डिफरेंट डिस्टेंस बिटवीन टू ग्रुप्स. उनके बीच का डिस्टेंस बदल जाएगा. जैसे एग्जाम्पल लिया था हमने सी डबल बॉन्ड सी सी एच थ्री एच और एच. So if they have a distance between them, there is a distance. Suppose this is L and I am taking the another form. Same connectivity, same molecular formula. So 100% they are what? They are isomers. And they, because they have same connectivity, they are stereoisomers. But in those CS3 ke beech ka jo agar aap distance dekhenge, to this is L dash. So L is not equal to L dash. So अगर ऐसा किसी भी molecule के दो molecule के बीच में कहीं पर भी ऐसा कुछ दिख रहा है कि distance between group or atoms or group of atom is changed, different distance between two groups or atoms, किसी भी दो atom या group के बीच में अगर distance में change आ गया है, so they are called as geometrical isomers, है ना? Geometrical isomers. And now the requirement for geometrical isomerism is ki they should not be interconvertible. To hai double bond ke around you cannot rotate. Jabki yahi agar do group hota aur inke beech mein distance hota aur convert ho sakte the, to main usko geometrical nahi bolta. Yahan ka distance aur yahan ka distance alag hai. Alag hai. Lekin can we call geometrical? Nahi. Kyon nahi? Because they can get to the distance which is equal, है ना, पहले के बराबर आ सकता है. तो geometrical के लिए restricted rotation is very important. Fixed distance होना चाहिए उनके बीच में, इनके बीच का और इसके बीच का distance
फिक्स है, यू कैन नॉट कन्वर्ट इट, देन ओनली इट इज कॉल्ड ज्योमेट्रिकल. कन्फिग्रेशनल तब होगा जब कन्वर्टेबल नहीं है. अगर कन्वर्टेबल है, डिस्टेंस अलग है लेकिन फिर भी कन्वर्टेबल है, सो दे आर कन्फर्मेशनल, है ना. सो ज्योमेट्रिकल के लिए क्राइटेरिया फॉर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, व्हाट इज द क्राइटेरिया, कब कब ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म हम बोलेंगे कि ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के लिए कौन सी क्राइटेरिया जो फुलफिल होनी चाहिए तभी ज्योमेट्रिकल दिखेगा, नहीं तो नहीं दिखेगा. सो क्राइटेरिया फॉर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, क्राइटेरिया फॉर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म GI, तो सबसे पहला बोलता है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन. अगर रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन नहीं है तो बोल रहा है एक फॉर्म दूसरे फॉर्म पे चला जाएगा और आप जो बोल रहे हो कि डिस्टेंस अलग अलग है वो वापस से फिर से उसी डिस्टेंस पे आ जाएगा. तो ऐसे केस में आप ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स नहीं बोल सकते हैं. तो बोलता है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन कहां कहां होता है, तो बोलता है बहुत सारे केसेस में होता है. तो सबसे पहले तो एक डबल बॉन्ड सिस्टम में होता है जो आपको पता है, डबल बॉन्डेड सिस्टम, डबल बॉन्डेड सिस्टम में होता है. बोलते हैं दूसरा साइक्लिक सिस्टम में होता है, साइक्लिक सिस्टम में होता है. ये अगर साइक्लिक कंपाउंड है, यहां आपके पास CH3 और H है और ये दोनों एक ही साथ है ऊपर, है ना. और दूसरा साइक्लिक रिंग ले लो और यहां पर CH3H और इसको CH3 और H कर दो, तो इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा और इनके बीच का जो डिस्टेंस है उसमें काफी फर्क है. सो एंड और कौन से, सो ऑन एंड मेनी मोर्स. तो ये तो हम देखेंगे ही कि रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन कहां कहां आ सकता है. दूसरा क्राइटेरिया, जो दो क्राइटेरिया फुलफिल होने चाहिए क्राइटेरिया फॉर GIE में, पहला सबसे पहला रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन इज मस्ट बी देयर. रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होगा तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म हो सकता है ना, हो सकता है, इट डजंट गारंटी, है ना, बट इसका होना जरूरी है अगर GIE, बट इसका होने के बाद GIE हो जाएगा ऐसा इसकी भी गारंटी नहीं है. कि कभी कभी ऐसा हो सकता है कि रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होने के बाद भी वो GIE नहीं दिखाएंगे. सेकेंड वन इज डिफरेंट एटम्स और ग्रुप्स आर अटैच्ड टू एटम हैविंग रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन. जिनके बीच में रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है दैट शुड बी कनेक्टेड टू टू डिफरेंट ग्रुप. एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लाइक सपोज आई हैव CH3 CH डबल बॉन्डेड C, यहां मेरे पास है CH3 एंड मेरे पास यहां CH3. नाउ अगर मैंने इसके डिस्टेंस को बदल दिया, इसको तोड़ के यहां रख दिया, इसको तोड़ के यहां रख दिया, तो CH3 और CH3 के बीच में डिस्टेंस बदलेगा क्या, समझ रहे क्या. तो इफ एटम हैविंग रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन बेयर द सेम ग्रुप, तो कितना भी तोड़ के आगे पीछे कर दो कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, है ना. आप बोलेंगे सर ये दोनों के बीच में और ये दोनों के बीच में, लेकिन ये दोनों ग्रुप सेम है ना. सो किसी भी एटम जहां पर रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, तो कहां पर रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, इस एटम के पास रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है और इस एटम के पास रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन. इसके पास रेस्ट्रिक्टेड है क्या, नहीं. इसके अराउंड सिंगल बॉन्ड रोटेशन हो सकता है, इसके अराउंड सिंगल बॉन्ड रोटेशन हो सकता है, क्लियर है क्या. ये एटम पे आप कार्बन पे रोटेशन हो सकता है, कार्बन के एटम को रोटेट कर सकते हैं, बट जिसके अराउंड रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है उनके दोनों ग्रुप को आपको चेक करना पड़ेगा. इफ दे आर सेम, सेम सो नो GI, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं हो सकता है. अब CH3 CH डबल बॉन्ड C CH3 एंड H, ये दोनों अलग है, ये दोनों अलग है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से सेम है तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है. डिफरेंट मींस व्हाट, जिस एटम पे रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है उसके एटम डिफरेंट होने चाहिए. ये डिफरेंट है क्या, ये GI दिखाएंगे, हां. इनके और इसके बीच का जो डिस्टेंस है ये दोनों को बदल दोगे तो उनके बीच का डिस्टेंस बदल जाएगा तो GI दिखेगा.
ये चारों के चारों अलग हो सकते, ये दोनों सेम, ये दोनों सेम हो सकते, तो भी जीआई दिखेगा। क्या क्राइटेरिया कि ये दोनों सेम नहीं होने चाहिए? अगर ये दोनों सेम हो गए तो जीआई खत्म, है ना। रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होने के बाद भी जीआई नहीं दिखाएगा, तो दो क्राइटेरिया है जीआई दिखाने का। पहला क्राइटेरिया है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होना चाहिए, और अगर रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है तो जिस एटम के अराउंड रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है उसके पास दोनों जो दो दो ग्रुप या एटम ऑफ एटम और ग्रुप ऑफ एटम जुड़े हुए वो दोनों डिफरेंट होने चाहिए, तभी जीआई दिखेगा। लिख लीजिए इस बात को। जीआई कौन से केसेस में जीआई दिखता है?